ये एक हीटर कंट्रोलर कार्ड है जिससे हम जो है हीटिंग कंट्रोल करते हैं। 230 वोल्ट एसी, 3600 वाट। तीन हजार छः सौ वाट। हीटर की जगह हमने यहाँ बल्ब प्रयोग किया है और ये कंट्रोलर है। इसके ये एज कनेक्टर हैं जो पावर हैंडल करते हैं। सप्लाई यहाँ आती है, ये अर्थ है, यहाँ से लाइन आती है, फ्यूज से होती है यहाँ आती है, और वो इस मोटे ट्रैक से होती है, ट्रैक पर आती है और ट्रैक से आउट यहाँ से निकल जाती है। न्यूट्रल यहाँ से आता है और यहीं से वापस फ्यूज के बाद में वापस निकल जाता है। तो अर्थ, लाइन और न्यूट्रल फ्यूज के बाद यहाँ आते हैं। फेज जो है ट्रैक से में आ जाता है और न्यूट्रल सीधा यहाँ आ जाता है और ट्रैक का आउटपुट यहाँ आ जाता है। ये ट्रैक लगा हुआ है, ट्रांसफार्मर है, ट्रांसफार्मर यहाँ लगता है। उसके बाद लो वोल्टेज को रेक्टिफिकेशन कर लिया जाता है। यहाँ डायोड लगे हुए हैं 4007, फिल्टरिंग कर लिया जाता है। रेगुलेटर आईसी लगी है 7805, ये रेगुलेटर आईसी है। ये कैपेसिटर है 470 माइक्रोफेरेड का 4007 के। ये डायोड है। पावर ऑन करने के बाद में पावर ऑफ, पावर ऑन। अब करता हूँ। देखिए थोड़ा रोशनी आई, रोशनी और बढ़ गई, रोशनी और बढ़ रही है। ये पूरी रोशनी आ गई। मैं कम करता हूँ। बंद। ग्लो रहा है। तो ये हीटर कंट्रोलर कार्ड है।